आज मुई सकालू सकालू आमर कुकुड़ा सी मैंने गोटे नुआ सेटअप छाणीचे तो से मैंने केनता खुशी ने अच्छन आस देखमा। तो देखी पारुथिबो इटा है मोर नुआ सेटअप आउ ये नुआ सेटअप रे केनता मस्त चरुचन जे। तो देखी पारुथिबो इटा है आमर नुआ सेटअप आ चिओ माने केते बढ़िया मस्त फील करूचन कैटी लाई बेले नेचुरल हवा हुई भी पहुँचे खरा खुरी भी टिके पेबे घर भीतर पनी थिले तो मजा नहीं आसी। तो लाइक कर दियो।